सब्सक्राइब करिए श्री होम्यो यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए। हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ डॉक्टर सत्या और श्री होम्यो के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं गर्मियों में होने वाले कफ के बारे में। आप में से कई लोग इस बात से बहुत परेशान होंगे कि समर मौसम में भी आप कुछ ठंडा नहीं खा पा रहे हैं, एसी में नहीं बैठ पा रहे हैं, क्योंकि आप जैसे ही ठंडा खाते हैं या ठंडी जगह पे बैठते हैं तो आपके गले में खराश हो जाती है, कफ हो जाता है, खांसी की समस्या हो जाती है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस समस्या से निजात पाने के लिए आप कौन सी होम्योपैथिक दवा का सेवन कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूंगी, जो भी हमारे चैनल श्री होम्यो पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं हम समर के दौरान, यानी गर्मियों के दौरान। इस समय बहुत ज़्यादा गर्मी चल रही है और इस मौसम में कई लोगों का गला बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहता है और गला खराब हो जाता है, खराश हो जाती है और आपको खांसी आने लगती है। तो इस कंडीशन में कौन सी होम्योपैथिक दवा आप ले सकते हैं? इस कंडीशन में बहुत ही इफेक्टिव हमारे पास सिरप है जिसका नाम है कॉफिसिन। ये कॉफिसिन सिरप न्यू लाइफ कंपनी का प्रोडक्ट है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, खास तौर पे समर में होने वाले कफ के लिए, समर में होने वाली खांसी के लिए। इसे बच्चे और बड़े दोनों लोग सेवन कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, यानी कौन कौन सी दवाइयाँ इसमें ऐड है। सबसे पहली मेडिसिन है ब्रायोनिया अल्बा। ब्रायोनिया अल्बा जो आपको खांसी आती है उसमें बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहता है, खास तौर पे जिसमें आपको बार बार पानी पीना पड़ता है गला साफ करने के लिए। ऐसी कंडीशन में आप ब्रायोनिया ले सकते हैं। इपिकैक, खांसी इतनी ज़्यादा आ रही है कि खांसते खांसते उल्टी करने का मन करने लग रहा है, तो इपिकैक भी इसमें ऐड है। नेक्स्ट है आपका स्क्विला। जिंजीबर ऑफिसनेलिस, जिंजीबर ऑफिसनेलिस यानी कि आपका अदरक। अदरक बहुत इफेक्टिव होता है, आपकी सूजन को कम करता है, जो इन्फ्लामेशन है उसको कम करता है, प्लस साथ ही साथ आपको जो बॉडी में ठंडा लग गया है उसको भी दूर करता है। नेक्स्ट है आपका एंटिमटार्ट। रात को अचानक से इतनी खांसी आना कि आपको उठ के बैठना पड़ता है, आप सो नहीं पाते हैं, एंटिमटार्ट ऐसी कंडीशन में बहुत अच्छा वर्क करता है। तो कुछ बहुत ही इफेक्टिव कफ में बहुत ज़्यादा कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन को ऐड करके सिरप को बनाया गया है। चलिए इसके इंडिकेशंस देख लें। लिखा है ए सेफ एंड इफेक्टिव टेस्टी कफ सिरप फॉर ऑल एजेस, यानी हर उम्र का व्यक्ति इस कफ सिरप का प्रयोग कर सकता है। इट इज़ यूजफुल इन क्रॉनिक एंड एक्यूट कफ, ड्राई कफ विद डिस्निया, हॉर्सनेस, टिकलिंग इन थ्रोट, यानी किसी भी तरह का आपका सूखी खांसी हो या आपका क्रॉनिक यानी लंबे समय का पुरानी खांसी का प्रॉब्लम हो, या फिर आपको बहुत ज़्यादा खांसते वक्त चेस्ट में पेन यानी सीने में दर्द होता है, तब आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसकी डोजेस, यानी कितनी मात्रा आपको इसकी सेवन करना है। देखिए, आप कोई भी कफ सिरप लेते हैं ना, तो देखिए इसके ऊपर एक मीजिंग फ्लास्क लगा होता है। ये देखिए मीजिंग कैप लगा रहता है, इस कैप में मार्किंग बनी हुई है 10 ml, 5 ml, 2.5 ml की। तो आपको इसमें एक बार में 10 ml लेना है। ये एडल्ट डोज है, यानी कोई भी बड़ा यदि इसको सेवन कर रहा है तो 10 ml पूरा फुल ये होता है, तो 10 ml पूरा एक बार में लेना है और दिन में 3 बार आपको इसको पीना है। थोड़े से गुनगुने पानी के साथ यदि आप दवा को लेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी। तो क्या कर सकते हैं, 1 कप गुनगुना पानी लेके उसमें ये 1 ढक्कन ऐड कर लीजिए, या फिर इसको पहले 1 ढक्कन दवा पी लीजिए और इसके बाद आप 1 कप गुनगुना पानी जरूर से पिए। इस तरह से आपको 10 ml लेना है, सुबह, दोपहर, शाम। कब लेना है? खाना खाने के पहले या बाद में, कभी भी ले सकते हैं। थोड़ा सा गैप रखिएगा 10-15 मिनट का, उसके बाद दवा को लेना है। नेक्स्ट, अगर किसी बच्चे को देना है तो डोज को हाफ कर देना, 5 ml कर देना है, ठीक है। और अगर बहुत छोटे 1-2 साल के बच्चों को दे रहे हैं तो आप 2.5 ml करिए डोज को, है ना। इस तरह से आप इसकी डोज दिन में 3 बार दे सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा कफ है तो डोज को 1-2 बार और बढ़ाया भी जा सकता है। ये तो था दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन न्यू लाइफ कॉफिसिन कफ सिरप के बारे में, और मैंने आपको डोजेस भी बता दी है। कहाँ मिल जाएगा? किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आपको ये मेडिसिन अवेलेबल हो जाएगी। ऑनलाइन www.shrihomecenter.com से भी ऑर्डर कर सकते हैं।
तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छी मेडिसिन है होम्योपैथी की, कॉप्सिन कफ सिरप, खास तौर पे समर में होने वाले कफ के लिए। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।